आज के इस वीडियो में मैं बताने वाला हूँ कि मिनी कंप्यूटर को किस तरीके से हम बना सकते हैं। चलो हम इसकी करते हैं अनबॉक्सिंग। ये है प्रोडक्ट, बहुत ज़्यादा लाइट वेट है। आप इसको अमेजोन, फ्लिपकार्ट और मीशो से कहीं से भी आप बाय कर सकते हो। इसको ख़रीदने के बहुत ज़्यादा फ़ायदे हैं। इस वाले मिनी कंप्यूटर से आप मोबाइल से आप हिंदी में और इंग्लिश में टाइपिंग को सीख सकते हो। हिंदी और इंग्लिश में टाइपिंग को सीखने के लिए मैंने अलग से एक वीडियो बनाया है, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। आप वहां जाके आप वहां पर क्लिक करोगे तो आपको पूरा का पूरा वीडियो दिख जाएगा। हिंदी और इंग्लिश में टाइपिंग हम किस तरीके से मोबाइल में सीख सकते हैं। अब एक मेरे पास पुराना फ़ोन था, एक फ़ोन से मैं वीडियो को रिकॉर्ड कर रहा हूँ और दूसरे फ़ोन से हम इस वाले मिनी कंप्यूटर में कनेक्ट करके देखेंगे। अब हमने कनेक्ट कर दिया। अब हमें यहाँ पर माउस में दिख रही है लाइट शो हो रही है, माउस में लाइट आ रही है, मतलब ये कनेक्टेड हो गया है। सैमसंग का कोई सा भी मोबाइल में हम इस तरीके से कनेक्ट करेंगे तो ऑटोमेटिकली कनेक्ट हो जाएगा। बाकी अदर कोई भी किसी भी कंपनी का कोई भी प्रोडक्ट होगा उसमें हम ये वाला चलाना चाहेंगे तो उसके लिए एक नोटिफिकेशन आएगी, उसको हमें डन करना पड़ेगा, फिर ये वर्क करेगा उसमें। तो हमारे देखो कीबोर्ड में भी लाइट आ चुकी है। हम यहाँ पर लॉक पे क्लिक करेंगे तो देखो हमारी एक लाइट आ चुकी है और हम SL पे क्लिक करेंगे तो देखो साइड वाली भी लाइट आ चुकी है और हम कैप्स लॉक पे क्लिक करेंगे तो हमारे देखो बीच में भी लाइट आ चुकी है। तीनों की तीनों लाइट आ चुकी है, मतलब हम अपने मोबाइल में टाइपिंग सीख सकते हैं। और ये बहुत लाइट वेट है, ये बहुत कम पैसे में आ जाता है। इसकी प्राइस बिल्कुल कम है, इसकी प्राइस है 600 रुपये, 600 से 700 रुपये के बीच में ये प्रोडक्ट हमें देखने को मिल जाते हैं। और हम इसको इजीली घर पे बाय कर सकते हैं और अपनी प्रैक्टिस को सुधार सकते हैं। हम इसमें कुछ भी हम टाइप कर रहे हैं तो हमारे मोबाइल में टाइपिंग हो रही है, इजीली से आराम से टाइपिंग हो रही है। तो हम अपने मोबाइल में इस वाले गैजेट से टाइपिंग को सीख सकते हैं और वो भी आराम से।